नमस्कार दोस्तों, परीक्षा किंगडम यूट्यूब चैनल पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज हम लोग चर्चा करते हैं टाइपिंग पोस्ट के लिए सेफ स्कोर क्या होना चाहिए ताकि आप अपनी टाइपिंग स्टार्ट कर दो। ठीक है, बहुत सारे लोगों ने क्वेश्चन पूछा है कि सर टाइपिंग के लिए मिनिमम नंबर कितने होने चाहिए डिफरेंट आरआरबीज में। तो सबसे पहले हम लोग इसमें देखेंगे, देखो टाइपिंग की पोस्ट कहाँ कहाँ पे है। लेवल 2 में है और लेवल 5 में कुछ पोस्ट हैं जिनमें टाइपिंग आपकी करवाई जाएगी। तो सबसे पहले देखते हैं हाई कट ऑफ जोन। हाई कट ऑफ जोन देख लेते हैं, उसके बाद में हम लोग इसमें टाइपिंग में कितने नंबर होने चाहिए उसके बारे में चर्चा करेंगे। देखो यहाँ पे दिया हुआ है आपका आरआरबी इलाहाबाद, आरआरबी अजमेर, आरआरबी पटना, चंडीगढ़, रांची और आपका दिया है कोलकाता, मालदा। ठीक है, तो ये सारे मतलब हाई कट ऑफ जोन है। तो यहाँ पे आपकी टाइपिंग की कट ऑफ कितनी रह सकती है। अगर आपके जनरल में 72 से 74 नंबर बन रहे हैं तो आपको टाइपिंग के लिए कॉल किया जाएगा, बुलाया जाएगा। ठीक है, और टाइपिंग में आपको पता है कि 8 गुना कैंडिडेट बुलाए जाएंगे। तो यहाँ पे सारे आरआरबीज हम लोग ले रहे हैं। सबसे पहले यहाँ पे अभी देख रहे हैं हाई कट ऑफ जोन के आरआरबी। तो इसमें ओबीसी में अगर 70 से 72 नंबर हैं तो आप सेफ जोन में हो। ईडब्ल्यूएस में 68 से 70 के बीच में, एससी में आपका 65 से 67 के बीच में आपको टाइपिंग के लिए बुलाया जाएगा। एसटी कैंडिडेट हो तो 62 से 64 के बीच में, पीडब्ल्यूडी में 54 से 56 के बीच में, और ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट हो अगर, यहाँ पे गलत लिख गया है, यहाँ पे एक्स सर्विसमैन होना चाहिए। ठीक है, तो एक्स सर्विसमैन के लिए आपका 52 से 54 नंबर, ये आपके हाई कट ऑफ जोन के लिए टाइपिंग के लिए इतने मार्क्स कम से कम होने चाहिए। ठीक है, अब हम लोग देखते हैं मीडियम जो मॉडरेट टाइप के कट ऑफ जोन है उनमें कितनी कट ऑफ रह सकती है टाइपिंग के लिए। तो मॉडरेट जोन में आरआरबी भोपाल आता है, बंगलोर आता है, सिकंदराबाद, आरआरबी गोरखपुर, आरआरबी मुंबई, आरआरबी मुजफ्फरपुर और आरआरबी सिलीगुड़ी। ठीक है, तो ये इतने आरआरबी आते हैं, ये मॉडरेट कट ऑफ जोन के हैं। तो इनका कट ऑफ आपका जा सकता है रिजर्व अनरिजर्व कैटेगरी में आपका 70 से 72 नंबर, ओबीसी में 68 से 70 नंबर, ईडब्ल्यूएस में 66 से 68 नंबर, एससी कैंडिडेट हैं तो 63 से 64 नंबर, और आगे देख लेते हैं इसमें एसटी कैंडिडेट के लिए 60 से 62 नंबर, पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट के लिए आपका 52 से 54 नंबर, और यहाँ पे एक्स सर्विसमैन के लिए आपका 48 से 50 नंबर होने चाहिए। ठीक है, तो ये आपके मीडियम कट ऑफ जोन के टाइपिंग के लिए कट ऑफ है। अब देखते हैं लो लेवल के जो जोन है उनमें कट ऑफ कितनी जा सकती है लेवल 2 और लेवल 5 में कट ऑफ के लिए। देखो टाइपिंग में जो कट ऑफ है लो लेवल के, पहले आरआरबी देख लेते हैं। आरआरबी अहमदाबाद, जम्मू, आरआरबी चेन्नई, आरआरबी भुवनेश्वर, आरआरबी बिलासपुर और आरआरबी त्रिवेंद्रम, आरआरबी गुवाहाटी। ठीक है, गुवाहाटी का भी एग्ज़ाम नहीं हुआ है तो इसका अभी बाद में हम लोग एनालिसिस करेंगे जब आप इसका एग्ज़ाम हो जाएगा। बाकी ये सब देख सकते हो आप, इसका कट ऑफ काफ़ी कम जाएगा टाइपिंग पोस्ट के लिए। अनरिजर्व में अगर आपके 65 से 68 नंबर बन रहे हैं तो आप सेफ जोन में हो। ओबीसी में आपका 63 से 65 नंबर काफ़ी अच्छा खासा स्कोर है। ईडब्ल्यूएस के लिए आपका 62 से 64 नंबर, एससी कैंडिडेट के लिए आपका 60 से 62 नंबर काफ़ी स्कोर है टाइपिंग के लिए, और एसटी कैंडिडेट के लिए आपका 55 से 58 के बीच में नंबर होने चाहिए। पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट के लिए 49 से 50, और यहाँ पे एक्स सर्विसमैन के लिए 45 से 47 सेफ स्कोर होगा। दोस्तों ये टाइपिंग के लिए सेफ स्कोर है लेवल 2 और लेवल 5 की कुछ पोस्ट के लिए। अगर आपके इसमें से 5 नंबर ज़्यादा बन रहे हैं, ठीक है, जैसे आपका कट ऑफ जाएगा उसमें से 5 नंबर अगर ज़्यादा हैं तो आपके टाइपिंग पोस्ट में फाइनल सिलेक्शन के काफ़ी चांस बन जाएंगे। ठीक है, तो दोस्तों मिलते हैं अपने अगले इम्पॉर्टेंट अपडेट के साथ। चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, पढ़ते रहिए। जय हिंद।